एक प्यारा सा पपी अपने मम्मी के साथ खेतों में खेल रहा था। वह उछलता कूदता और फूलों की खुशबू सूंघता हुआ बहुत खुश था। उसकी मम्मी उसे देखकर मुस्कुरा रही थी और ध्यान रख रही थी कि वह कहीं दूर न चला जाए। अचानक पपी को एक तितली दिखी और वह उसे पकड़ने भागा। मम्मी ने आवाज लगाई, रुको बेटा। Come back here, little one. लेकिन पपी दूर निकल गया। थोड़ी देर बाद वह डर गया और रोने लगा। तभी उसकी मम्मी दौड़ती आई और उसे गले लगा लिया। पपी ने सीखा, मम्मी से दूर जाना ठीक नहीं। दोनों फिर साथ खेलते रहे।